मैं मक्का मदीना हूँ, मुझे पसंद करने वाले भी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, फॉलो करें। ताजमहल हूँ, मुझे पसंद करने वाले भी वीडियो को लाइक, चैनल को फॉलो करें। चल बेटे तू ये बता तू कितना पुराना है? बेटे मैं 700 साल पुराना हूँ। तू तो यार बहुत पुराना है। मैं तो 372 साल पुराना हूँ। भाई तू ये बता तुझे बनाने में कितना खर्चा आया था? मुझे बनाने के लिए तो 1100 मिलियन अरब डॉलर का खर्चा आया था। मुझे बनाने के लिए 32 करोड़ का खर्चा आया था। मुझे एक दिन में कितने लोग देखने आते हैं? मुझे एक दिन में 40 से 50 हजार लोग देखने आते हैं। देखने कितने लोग आते हैं? भाई मुझे देखने 20 से 25 हजार लोग आते हैं। कितने भी आ रहे हो मगर सबसे ज्यादा लोग तो मुझे ही पसंद करते हैं। चल तो देख लेते हैं गाइस, कमेंट करके बताओ।